अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपको हिचकी रोकने का एक जादू सिखाते हैं। अगर किसी आपके दोस्त को, प्यारे को हिचकी लगी हो तो उसको फ़ौरन एक ख़तरनाक कोई बुरी ख़बर सुना दें या उसके ऊपर कोई छोटा सा इल्ज़ाम लगा दें और सीरियस होके, हंस के नहीं, मुस्कुरा कर नहीं, सीरियस होके पक्का मुंह बना के उसके साथ ऐसा काम करना है। जैसे ही आप उसके ऊपर कोई इल्ज़ाम लगाएंगे या उसको बुरी खबर सुनाएंगे तो आप देखेंगे कि 2 या 3 सेकंड के बाद उस बंदे की हिचकी मुकम्मल तौर पे रुक जाएगी। जैसे हिचकी रुके फिर उसको आप क्लियर कर दें कि ये हमने आपके साथ मजाक किया था आपकी हिचकी रोकने के लिए। अस्सलाम वालेकुम।